अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल एक्सप्लोर एवरीथिंग। दोस्तों, आज हम आपके लिए लाए हैं अल्हम्दुलिल्लाह गुड फार्म से माशाल्लाह बहुत ही शानदार क्वालिटी राउंड फेस में ये गुजरी बच्चा है। एकदम यूनिक कलर, यूनिक क्वालिटी में दोस्तों। सिर्फ 4 महीने का बच्चा है। वज़न आएगा लगभग 22 से 25 केजी अंदाज़न वज़न है। वेइंग मशीन पे वज़न नहीं किया हुआ है, तो इस बात का आप लोग ख़ास ख्याल रखें। और अल्हम्दुलिल्लाह गुड फार्म का लोकेशन है जयपुर। मैंने ये तीनों नंबर मेंशन कर दिए, आप तीनों में से किसी भी नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। माशाल्लाह बहुत ही लाजवाब बच्चा है दोस्तों ये। और जिस किसी को अगर इंटरेस्ट है तो आप लोग बात कीजिए, और अगर किसी का प्लान नहीं है इसके लिए तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, ताकि किसी को एक अच्छी चीज़ मिल जाएगी। और अगर किसी को वीडियो अपलोड करवानी है तो वो अपना व्हाट्सअप नंबर हमें कमेंट में दीजिए, और वहाँ पे मेंशन करना दोस्तों कि आपको वीडियो अपलोड करवानी है, तो इंशाल्लाह हम ज़रूर कांटेक्ट करेंगे दोस्तों। ठीक है दोस्तों, अल्लाह हाफ़िज़। Enjoy the video guys, and again don't forget to share and subscribe.